अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। गर्मी में एग्जॉस्ट फैन भी सिर्फ गर्म हवा को ही इधर से उधर करते रहते हैं। या तो बाहर की लू को अंदर फेंकते हैं या फिर अंदर की गर्म हवा को बाहर निकालते हैं, जिसकी जगह लेने के लिए कहीं ना कहीं और से गर्म हवा कमरे में दाखिल हो जाती है। इसलिए एग्जॉस्ट फैन भी गर्मी में बेकार सा हो जाता है और अगर चलता भी है तो कोई खातिर खा फायदा नहीं देता। तो आज हम अपने घर में लगे एग्जॉस्ट फैन को ही एयर कूलर बनाने जा रहे हैं, जो ऑलरेडी एयर कूलर के प्रिंसिपल पर पूरा उतरता है। ना इसके लिए हमें अलग से किसी भी फैन की जरूरत होगी और ना ही विंडोज और दीवारों की तोड़फोड़ करनी पड़ेगी। बिजली का बिल भी एक्स्ट्रा नहीं देना पड़ेगा और आम कूलर्स की तरह कमरे में नमी और हबस नहीं करेगा। और सबसे बड़ी बात कि हमें इसे कहीं रखने के लिए कोई स्पेसिफिक जगह भी नहीं चाहिए होगी। ज्यादा मेहनत वाला काम भी नहीं है और ज्यादा पैसों वाला भी नहीं। और अगर आप इतनी सी मेहनत भी नहीं करना चाहेंगे, इसी वीडियो के आखिर में बता दूंगा, आप बिना किसी मेहनत के भी अपने घर में लगे एग्जॉस्ट फैन को भी एयर कूलर बना सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नॉर्मली एग्जॉस्ट इसी तरह के होते हैं, इनके आगे एक जाली लगी होती है प्लास्टिक की, आगे से झटका दें तो ये बाहर निकल आते हैं। कुछ में यहाँ नीचे एक पेच लगा होता है, अगर वो आप पेच खोले तो ये चीज बाहर आ जाती है। उसके बाद आपका एग्जॉस्ट सामने आ जाता है। बाहर निकालना है तो उसके लिए बहुत ईजी, यहाँ पे ऊपर दो पेच लगे होते हैं, इन्हें आपने इस तरह लूज कर लेना है और ये एग्जॉस्ट फैन लूज हो जाएगा। तो इसको हम यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारा एग्जॉस्ट का बॉक्स आ गया जो दीवार के अंदर है। इसके अंदर प्लास्टर नहीं किया हुआ, जहां भी एग्जॉस्ट फैन लगे होते हैं वहां पे प्लास्टर हुआ होता है। हॉरिजेंटली और वर्टिकली इसका इंचेस में साइज ले लेना है। इसकी विड्थ 13 इंच है तो इसकी हाइट 10.5 इंच है। अगर आपका एग्जॉस्ट कमरे से बाहर घर के अंदर ही है तो आप एग्जॉस्ट को उतारे बगैर इसकी दूसरी साइड पे खड़े होकर काम कर सकते हैं। और अगर आपका एग्जॉस्ट गली की तरफ है तो फिर नॉर्मली इसके बाहर की तरफ इस तरह जाली लगी होगी, छिपकलियों वगैरह की वजह से लगाई जाती है ताकि वो कमरे के अंदर दाखिल ना हो सके। हमने अपने एग्जॉस्ट फैन के बॉक्स का एग्जैक्ट साइज लेके एक जगह पे ड्रॉ कर लिया है, जिसकी वजह से हमें काम करने में आसानी होगी और साइज गलत नहीं होगा। अब हम इसी साइज के अंदर रहकर ही काम करेंगे। अब हम एक पाइप का पीस लेंगे जिसकी मोटाई ऑलमोस्ट 1.5 इंच होगी और उसकी लेंथ हमारी एग्जॉस्ट फैन की चौड़ाई के जितनी होगी। तो इसे हम 12.5 इंच यहां से कर लेते हैं। हमने इसके साइज का पाइप काट लिया। अब हम इस पाइप को दरमियान से हाफ करेंगे। उसके लिए हम पहले निशान लगा लेंगे। इसको हमने दोनों साइड से निशान लगा लिया। अब हम इसे दरमियान से काटेंगे। मोटर वाइंडिंग वाली शॉप से भी मिल जाती है, बुक शॉप से भी मिल जाती है, इलेक्ट्रॉनिक्स की शॉप से भी पीवीसी की शीट मिल जाती है। अगर आप इसकी जगह पे कोई और शीट यूज करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। ये एक शीट को मैंने हाफ किया है। अब इसके दरमियान से एक दफा हम फिर हाफ कर लेंगे, यानी एक शीट के हम 4 पीस बना लेंगे। अब हम पाइप को इस पीवीसी शीट की एक साइड पे एल्फी के साथ लगा देंगे। इसी तरह एक शीट इस साइड पे लगा दें। इस तरह का रबड़ का पाइप आपको किसी भी हार्डवेयर की शॉप से बासानी मिल जाएगा और इस पाइप को हम इसके इस जगह पे सुराख करके यहाँ पे फिक्स करेंगे। इस पाइप को हमने इसकी बेस के बिल्कुल साथ लगाना है। हम अपने दूसरे कटे हुए पाइप के दरमियान में एक लाइन लगाएंगे और फिर इस पे निशान लगा लेंगे। एक पाइप के हमने 2 चैनल बना लिए। एक चैनल को हमने नीचे ड्रेन के लिए बना लिया और दूसरे को हमने ऊपर वाली साइड पे लगा दिया। उसे हमने वाटर चैनल बना लिया। इसे आप एल्फी के साथ भी लगा सकते हैं और ग्लू गन के साथ भी लगा सकते हैं और सिलिकॉन के साथ भी लगा सकते हैं। ये मार्केट से हम हनी कॉम का पैड लेके आए हैं। इसे हमने इसके साइज का काट लिया है। अब हम इसके अंदर इसे फिक्स करेंगे। इस साइड से भी हमने इसका साइज ले लिया है। इधर से भी हम इसकी अब कटिंग कर देंगे। पैड की पकड़ के लिए हम इस जगह पे एल्फी लगाएंगे। स्मथ बॉन्ड भी यूज कर सकते हैं। बिल्कुल सेंटर में रख के हम इसे लगाएंगे। साइड पे भी पीवीसी की शीट लगा देंगे। एक फ्रेंड, जो शीट मैं यूज कर रहा हूँ इसके ऊपर एक लेमिनेशन की परत होती है। अगर आप यही वाली यूज करें तो इसके ऊपर से लेमिनेशन आपने उतार लेना।
अब हमने 12 वोल्ट का एक पंप ले लेना है जो आमतौर पे किसी भी वाटर एयर कूलर में लगाया जाता है। तो हम जो पाइप लगा रहे हैं इसकी मोटाई थोड़ी कम है, इसलिए मैंने इसके अंदर फिक्स करके तो इसके ऊपर मैं ग्लू गम से इसे पक्का कर दूंगा। और अगर आप ये पंप 12 वोल्ट का यूज करते हैं तो आपको इसके साथ कोई 12 वोल्ट का अडॉप्टर लगाना पड़ेगा, उसकी जमा और माइनस का ख्याल रखना पड़ेगा। और अगर 12 वोल्ट का नहीं लगाना चाहते तो इसके साथ 220 वोल्ट वाला पंप भी लगा सकते हैं। पाइप का एक सिरा हमने इस पंप के साथ अटैच कर दिया है, दूसरा सिरा कूलिंग पैड के ऊपर वाले हिस्से के साथ अटैच कर देंगे। पानी के स्टॉक के लिए हम इस तरह की बोतल भी ले सकते हैं और इस तरह की 19 लीटर खुले मुंह वाली बोतल भी ले सकते हैं जिसमें आसानी से वाटर पंप जा सके और जरूरत पड़ने पर इसमें हम बर्फ भी ऐड कर सकें। वाटर पंप के साथ मैंने पाइप को ग्लू गन से अटैच कर दिया है और अगर आपके पास कोई सिलिकॉन या ग्लू गन हो तो आप इसके पेचों के ऊपर भी यहाँ पे ग्लू गन से भर दें ताकि ये जंग से महफूज रह सके। कूलिंग पैड से जो आउट वाला पाइप है वो हम इस पानी के अंदर डाल देंगे ताकि पानी की सर्कुलेशन हो सके और हम अपने वाटर पंप को इस पानी के अंदर डाल देंगे। इसके अंदर डिप होना चाहिए। इस पाइप की लेंथ मैंने अपने हिसाब से लंबी रखी है क्योंकि मैं इस बाल्टी को कहीं और फिक्स करने वाला हूं। और अब इसे हम ट्रायल बेस पे ऑन करते हैं। पानी आना शुरू हो गया हमारे पैड में और कूलिंग पैड इस वक्त गीला होना शुरू हो गया है। ये आप देख रहे हैं पानी की सर्कुलेशन हो रही है। इस पानी के अंदर हम बर्फ भी डाल सकते हैं। आपके केस में अगर पानी यहाँ से इस जगह से ओवर होकर लीक हो रहा हो तो हम ये जो साइड पे हमने एक पीवीसी की शीट लगाई है इसका 1 इंच का पीस हम इस जगह पे भी एल्फी के साथ अटैच कर सकते हैं ताकि पानी यहाँ से ओवर होकर बाहर ना आए। बहुत अच्छे से पानी का सर्कुलेशन हो रहा है। अब यहाँ पे इसके आगे एग्जॉस्ट फैन लगा के देखते हैं। वैसे तो फ्रेंड्स हर एग्जॉस्ट के बॉक्स में इतनी जगह होती है कि उसमें से इस साइज का पाइप गुजर सके, लेकिन बावजूद उसके हमने यहाँ से पाइप गुजारते वक्त इसके साथ एक ये लकड़ी रख दिया ताकि इसका वजन नीचे आए तो लकड़ी पे आए और यहाँ पे जगह इसके पाइप की जगह बन जाए। और ऊपर वाले पाइप को फंसा दिया उसके अंदर। अगर आपके पास इसकी जगह ना हो तो आप इसको ग्लू गन से भी अटैच कर सकते हैं। अगर आपका इस टाइप का एग्जॉस्ट है तो इसके पीछे वाले 3 शटर होते हैं यहाँ पे, वो हमने इसके उतार देने हैं। आमतौर पे एग्जॉस्ट फैन को हम बाहर की तरफ यानी कि कमरे की हवा को कमरे से बाहर निकालते हैं, जबकि इस वाले एग्जॉस्ट फैन की हवा को हमने कमरे के अंदर लेके आना है, यानी बाहर की हवा को अंदर लेके आना है। इसलिए इसे हमने अंदर वाली साइड पे चलाना है और कमरे के अंदर हर सूरत जो इसके अपोजिट कोई भी विंडो होगी उसको खोल के रखना है। आपका कमरा एसी की तरह चिल कूल हो जाएगा। कूलिंग सिस्टम भी ऑन कर दिया है और पंखे की हवा इस वक्त बाहर को है तो इसे हम अंदर की तरफ करते हैं। फ्रेंड्स इस वक्त हमारा एग्जॉस्ट फैन एयर कूलर जैसी ठंडी हवा दे रहा है। कमरे के अंदर की खिड़कियां खोल के रखनी है। आप इसे 1 घंटे बाद चेक कीजिएगा कि आपका कमरा ऐसे ही होगा जिस तरह आपने एसी चलाया हुआ है। नॉर्मली हम एग्जॉस्ट फैन तो चला के रखते हैं, तो क्यों ना हम इसे एयर कूलर का काम लें। इस वक्त हमारा एग्जॉस्ट फैन ही हमारा एयर कूलर बन गया हुआ है। ना हम एयर कूलर पे पैसे खर्चने पड़े हैं, सिर्फ एक हमने कूलिंग पैड बनाया, वो भी एक पाइप के टुकड़े से सस्ता सा। सिर्फ और सिर्फ हमें एक अदद वाटर पंप चाहिए था 12 वोल्ट का, जो बिल्कुल भी बिजली भी नहीं लेता। और ये काम हम अपने घर के हर कमरे के एग्जॉस्ट फैन के साथ कर सकते हैं बिना एक्स्ट्रा खर्चा किए। अब मैंने इसमें बर्फ़ भी ऐड कर दी है, आप चाहे तो उसमें कूलिंग पैड भी शामिल कर सकते हैं। अब इसकी हवा और ज़्यादा ठंडी हो जाएगी। जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में बताया कि अगर आप इतनी सी भी मेहनत नहीं करना चाहेंगे और आपको ये कूलिंग पैड बनाना मुश्किल लग रहा है तो इस मसले का भी एक आसान हल है। आपने अपने एग्जॉस्ट फैन के बॉक्स की विड्थ और लेंथ का साइज ले लेना है और किसी भी एयर कूलर बनाने वाले को वो साइज दे देना है और उससे आपने अपने साइज की एक डक्टिंग तैयार करवा लेनी है। ये वही डक्टिंग है जो आमतौर पर वो एयर कूलर्स में लगाते हैं, लेकिन आपने अपने एग्जॉस्ट फैन के साइज के हिसाब से उनसे ये बनवा लेनी है। फ्रेंड ये सिर्फ और सिर्फ 200 रुपये में बनी है। इसके अंदर हम इस पैड को फिट करेंगे और बिल्कुल उसी तरह लगाएंगे जैसे हमने खुद से बनाया हुआ लगाया था। मैंने नीचे वाली चैनल पे ओवर पीवीसी की शीट लगा दी ताकि नीचे अगर पानी चैनल में अगर इकट्ठा भी हो तो यहाँ से बाहर ना आए, सिर्फ यहाँ पे इकट्ठा करने के लिए इसकी जगह बना दी है। और इसमें मैंने पैड भी फिक्स कर दिया है। ये इसकी बैक साइड से है, बैक साइड पे भी मैंने एक्स्ट्रा पीवीसी की शीट लगा दी है वाइट कलर की। इस जगह पे ड्रेन पाइप भी फिक्स कर दिया है, मैजिक भी लगा दिया और उसके ऊपर सिलिकॉन भी लगा दिया है। यहाँ पानी का पाइप लग जाएगा। कॉर्नर्स पे भी सिलिकॉन लगा के तो इसकी लीकेज बंद कर दी है नीचे से भी। अगर आप इसे मार्केट से बनवाते हैं तो इसके ऊपर और नीचे दोनों चैनल्स के किनारे ऊंचे रखवा लेने हैं ताकि पानी किनारों से बाहर ना आ सके और मेरी तरह आपको चैनल ऊंचे ना करने पड़े। फ्रेंड्स इसमें बिल्कुल परफेक्ट फिट आ गया है। इसकी पानी की भी वायरिंग हो गई है। इसका पंप चला के देखते हैं अब।
और अगर फिर भी आपको लगे कि पानी का प्रेशर ज़्यादा है और वो चैनल से बाहर निकल सकता है, तो आपने घर में आम यूज़ होती हुई बालों वाली पिन ले लेनी है और उसे पंप की तरफ से आते हुए पाइप के ऊपर चढ़ा देना है। जितना प्रेशर कम करना है उतना इस पिन को आप दबाते जाएंगे। मजीद प्रेशर कम करने के लिए आप एक दो और पिने भी लगा सकते हैं। एक चीज़ का आपने और ख्याल रखना है, क्योंकि ये पाइप ज़्यादा मोटा नहीं है, सम टाइम इसमें एयर लॉक लग जाता है। वेरी फर्स्ट टाइम चलाते वक्त ड्रेन पाइप में एक दफ़ा मुंह से फूंक मार देंगे तो एयर लॉक खत्म हो जाएगा और पानी आना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद ये बंद नहीं होगा। अब आप कमरे का सीलिंग फैन चलाएं और ठंडी हवा का मजा लें। और अगर आप कुछ देर के बाद सर्कुलेशन वाले पानी को भी चेक करेंगे तो वो भी इंतहाई ठंडा हुआ होगा। याद रहे, आपने इस एग्जॉस्ट फैन को एग्जॉस्ट के तौर पे इस्तेमाल नहीं करना, आपने इसको फैन के तौर पे इस्तेमाल करना है। हर एग्जॉस्ट फैन में दो तरह की ऑप्शन होती है, बाहर निकालने की भी, हवा को अंदर लाने की भी। जो एग्जॉस्ट फैन डबल साइड के नहीं होते, आप उनकी साइड चेंज कर सकते हैं। आपको किसी भी विंडो की जरूरत नहीं है कि आप कोई विंडो बाउंड करें या विंडो की जालियां काटें और उसमें पंखे लगाएं। और एयर कूलर तो वैसे ही सफोकेशन कर देता है अगर आप उसे कमरे के अंदर लगाते हैं। तो एयर कूलर लगाने के लिए कमरे की वेंटिलेशन रखना बहुत ही जरूरी होता है। कमरे की वेंटिलेशन नहीं रखते तो एयर कूलर हबस कर देता है, बल्कि सफोकेशन हो जाती है, सांस रोकता है, ज्यादा परेशानी का बायस बनता है। तो ये एग्जॉस्ट फैन 100% घर में बिना एक्स्ट्रा अल्ट्रेशन के एग्जॉस्ट फैन ही आपका एयर कूलर बन जाएगा, कमरा भी यक ठंडा कर देगा। उम्मीद है आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और दोस्तों में शेयर लाजमी कीजिएगा। चैनल पर नए आए तो इसे सब्सक्राइब भी लाजमी कर दीजिएगा। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।